हेलो गाइस, सत श्री अकाल, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग, वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल लकी आरवी व्लॉग। मैं थोड़ा अपना विक्रमजीत सिंह ते मैं हां लकी। सो लेके आए हैं एक और नवी रिएक्शन वीडियो। सो आज दी जो रिएक्शन वीडियो है बड़ी ही शानदार रिएक्शन वीडियो होने वाली है, क्योंकि आज दी वीडियो च तुहानू एक इंटरव्यू दिखाने हैं। मौलाना नासिर मदनी साहब का इंटरव्यू लै यासिर शामी ने, जो पाकिस्तान के एक महान कलाकार लगते ने। सो करते हैं वीडियो स्टार्ट। ते वीडियो स्टार्ट करने तो पहला हर वार दी तरह साढ़े चैनल नूं सबसक्राइब करना ना भुल्यो, ते नाल दी नाल बैल आइकन नूं प्रेस करियो ताकि साढ़ी वीडियोज़ दे नोटिफिकेशंस तुहानूं मिलदे रहन। ते अगर वीडियो चंगी लगी होए ते उहनूं शेयर भी करिया जे, ते नाल दी नाल लाइक दा बटन भी जरूर दबाया जे। सो करदे आं वीडियो शुरू। ਪੁਰਾਣੇ ਦੌਰ ਚ ਚੰਗੇ ਗਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਹੁਣ ਗੰਦੇ ਗਾਣੇ ਆ ਗਏ। ਪਹਿਲੇ ਦੇ ਗਾਣੇ ਸੀ ਆਏ ਮੌਸਮ ਰੰਗੀਲੇ ਸੁਹਾਣੇ, ਉਹ ਜੀਆ ਨਹੀਂ ਮਾਨੇ ਤੂੰ ਛੁੱਟੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾ ਬਲਮਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਗੰਦੇ ਗਾਣੇ ਆ ਗਏ जरा जरा किसमी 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 माय नेम इज शीला शीला की जमानी। ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਬੰਦ ਹੋਈਆਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਊਂਡ ਸਿਸਟਮ ਬੰਦ ਹੋਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਲੰਗਰ ਬੰਦ ਹੋਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਬੇ ਬੰਦ ਹੋਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਹਲਵੇ ਬੰਦ ਹੋਏ। ਐਸ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਕੌਣ ਹੈ? ਸਾਨੂੰ ਘਰਾਂ ਚ ਪਾਤਾ ਪੰਜ ਜੁਮੇ, ਮੈਨੂੰ ਘਰ ਪੜਾਉਣੇ ਪਏ, ਮੈਂ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਕੱਲੇ ਜੁਮਾ ਪੜਿਆ। ਜਿਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਪੈ ਜੇ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਪਰਮਾਂਦੇ ਨੇ, ਬੁੱਢੇ ਵਾਰੇ ਪੀੜ ਨਿਕਲੀ ਲੋਕੀ ਆਖਣ ਚੁੱਕ। ਅਸਲੀ ਗੱਲ ਸ਼ਾਮੀ ਯਾਰਾ ਗੱਲ ਅੰਦਰੋਂ ਗਈ ਏ ਮੁੱਕ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ, ਬੜੀ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਏ। ਯੂਜ਼ਰ ਵੀ ਏ ਟੀ ਐਕਸ ਟੀ ਜ਼ੈਡ ਫਾਰਚੂਨਰ ਬੀ ਐਮ ਡਬਲਯੂ ਫੋਰ ਰਿੰਗੋ ਡੀ ਅਲਟਸ ਕਲਟਸ ਲਿਆਣਾ ਐਫ ਐਕਸ 33 ਜਨਾਬ ਜੀ। ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਬੜੀ ਸਿਆਣੀ ਥੀ ਚੂਹੋਂ ਕੀ ਸ਼ਾਮਤ ਆਣੀ ਥੀ, ਫੌਰਨ ਉਹਨੇ ਪਹਿਚਾਣ ਗਈ ਫਿਰ ਬਿੱਲੀ ਨੇ ਖਾਈ ਡਿੰਗ ਡੋਂਗ। ਮਾਈ ਨੇਮ ਇਜ਼ ਸ਼ੀਲਾ ਸ਼ੀਲਾ ਕੀ ਜਵਾਨੀ। ਇਹ ਦੋ ਮਸ਼ਹੂਰੀਆਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਜ ਕੈਸਾ ਲੱਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਮੈਨੂੰ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਬਿੱਲੀ ਵਾਲੀ ਸਿਰਫ ਲੱਗਦੀ ਏ, ਦੂਸਰੀ ਤੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਸ਼ਾਮੀ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਨਾ ਪਵਾ ਦੇਵੀ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਯਾਸਰ ਸ਼ਾਮੀ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਪਏ ਹੋ ਡੇਲੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ। ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਡੇਲੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸ਼ੋ, ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਯਾਸਰ ਮਦਨੀ ਡੇਲੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਬਣੇ ਨੇ। ਮਟਨ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਬੀਫ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਵੱਡਾ ਗੋਸ਼ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਮਨਚੂਰੀਅਨ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਉਹ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਪਸੰਦ ਨੇ, ਇਟਾਲੀਅਨ ਪਸੰਦ ਨੇ, ਥਾਈ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਯਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਸੀ ਕੁੱਕੜ ਖਾਂਦੇ ਹੋ? ਕਾ ਬੋਟੀ ਮਲਾਈ ਬੋਟੀ ਸ਼ਵਾਰਮਾ ਬਰਗਰ ਉਹ ਮੇਰਾ ਚੰਨ, ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਬਾਟਲਿਆਂ ਦੀ ਕੜਾਈ ਬੜੀ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਅਮਰੀਕਾ ਵੀ ਗਏ ਹੋ, ਕੈਨੇਡਾ ਵੀ ਗਏ ਹੋ, ਕਿਹੜੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਕੁੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੀ? ਚਾਮੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜਾ ਖਤਰਨਾਕ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਮਗਰ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਸਭੀ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੇ। ਅੱਜਕੱਲ ਬੜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੇ ਬਿਊਟੀ ਪਾਰਲਰਾਂ ਚ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਆਈਲਾਈਨਰ ਲਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਮਸਕਾਰਾ ਲਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਮਿਡੋਰਾ ਦੀ ਸੁਰਖੀ ਲਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੇਕਅਪ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਬੇਸ ਲਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਮੂੰਹ ਧੋਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਬੰਦਾ ਡਰ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਭੈਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਵੇਖਿਆ ਏ? ਐਵੇਂ ਦੀ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? ਇਹ ਪਰਵੱਟੇ ਮਨਵਾਣਾ ਸਾਡੇ ਇਸਲਾਮ ਚ ਜਾਇਜ਼ ਕਿ ਨਜਾਇਜ਼? ਗੁਲਸ਼ਾਮੀ ਸਾਹਿਬ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਡਰੋ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਹਿਰ ਤੋਂ, ਐਸੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਮੌਲਵੀਆਂ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਨਾ ਸ਼ਾਮੀ ਵਰਗੇ ਸਿਆਫੀਆਂ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਡੇ ਗੋਰੇ ਚਿੱਟੇ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਮੱਖਣ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਚੰਨ ਹੋ, ਮੇਰੀ ਮਲਾਈ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਦਹੀਂ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਲਾਜਵਾਬ ਹੋ, ਕਿਹੜੀ ਫਾਇਜ਼ਾ ਕਰੀਮ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਫੈਰਨ ਲੰਮੀ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਗੋਲਡਨ ਪਰਲ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ? ਕਿਹੜੀ ਕਰੀਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਏ? ਮੇਰੇ ਪੈਰ ਵੀ ਚਿੱਟੇ, ਹੱਥ ਵੀ ਚਿੱਟੇ ਨੇ, ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਵੀ ਚਿੱਟਾ ਏ, ਸਾਰੀ ਕਰੀਮ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਲਾਈ ਏ। ਸਹੀ ਗੱਲ ਏ, ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਗੱਡੀ ਟਾਇਰਾਂ ਤੋਂ ਤੇ ਕੁੜੀ ਪੈਰਾਂ ਤੋਂ ਪਛਾਣੀ ਜਾਂਦੀ ਏ। ਐਸ ਅਕਵਾਲੇ ਜ਼ਰੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਬਸ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਚੰਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਹੀ ਕਵਾਂਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਵੱਲ ਵੇਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕਰਦਾਰ ਵੇਂਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਲੋਕੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਲ ਹੀ ਵੇਖਦੇ। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੱਲ। ਫੈਸ਼ਨ ਲੇਬਲ ਕੁੜੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਹੀਲਾਂ ਪਾਉਂਦੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਡਿਮਾਂਡ ਹੋਵੇ, ਸੱਸ ਚੰਗੀ ਹੋਵੇ ਯਾ ਉਹਦੀ
तस्वीर टंगी होवे की कहंदे हो। जदो सस किसी दी बेटी ना जुल्म कर दिए ते पहले ए वेखे मैं भी किसी दिन किसी दी बहू सा। मदनी साहब एक सस नू पता चलिया उंदी बहू दा किसी दे नाल अफेयर है पर ओ चुप रही क्योंकि सास भी कभी बहू सस ने बड़ा सोहना किरदार अदा किया जेड़ा किसी दे ऐब ते पर्दा पांदा है। अल्लाह कयामत नू ओदे ऐबां ते पर्दा पाएगा। सस बहू दे ऐब नू छुपा जाए अल्लाह ओनू उच्चियां कर देवेगा। पुराने दौर च चंगे गाने हुंदे सी हुण गंदे गाने आ गए। पहले दे गाने सी आए मौसम रंगीले सुहाने ओ जिया नहीं माने तू छुट्टी लेके आ जा बालमा। ते हुण गंदे गाने आ गए जरा जरा टच मी टच मी टच मी ओ जरा जरा किस मी किस मी किस मी माय नेम इज शीला शीला की जमाने। पुराने दौर दे गाने चंगे सी आ हुण दे गाने चंगे ने। वो जो मलका तरन्नम ने कहा था ए पुत्र हटा ते नहीं वेखदे तू लभदी फिरे बाजार कुड़े वे मेरे ढोल सपाइया तेनू रब दिया रखा। ये ऐसे लफज हैं जो हर मुआशरे के आदमी ने एक्सेप्ट कर लिए। जबान से लफज ऐसा बोलो कि लोग आपको कॉपी करें। मदनी साहब आपकी जिंदगी में बहुत से लोग आए होंगे आपको कभी जवानी में प्यार हुआ होगा। हमारी उस भाभी का नाम बताएं जो आपकी बनना सकी। मैं इस पीरियड से गुजरा ही नहीं नहीं तो मेरा चानू चक्रों में पड़ता तो आज मैं यासर शमी के पास ना बैठा होता। क्यों नहीं पड़े आपको मौका नहीं मिला आपको दस्तूर नहीं मिला या आपको जगह नहीं मिली। बस मेरे अल्लाह ने मेरा चान मेनू बचा के रखा है मैं पढ़ता रहना लाहौल वाला कुवैत इल्ला बिल्ला। ओ बोलो तो सही वो मेरा चान मंगियाई ने बोलन जोगा छड़िया ही नहीं। सही गल। इमरान खान साहब की बड़ी सोहनी हुकूमत चलती पई है नवाज शरीफ साहब की भी चलती पई सी जरदारी साहब की भी चलती पई सी तीनों हुकूमत तो तुहानू सब तो मजा किदा आया। मेरा चन सानू कोई हुकूमत का मजा नहीं आया। 6 महीने हो गए मौलवी घरों खा रहे ने कोरोना मौलवियों नू लै के बह गया हुकूमत ने एक पैकेज का ऐलान नहीं किया साडे लई। ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਬੰਦ ਹੋਈਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਊਂਡ ਸਿਸਟਮ ਬੰਦ ਹੋਏ ਤੁਹਾਡੇ ਲੰਗਰ ਬੰਦ ਹੋਏ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਬੇ ਬੰਦ ਹੋਏ ਤੁਹਾਡੇ ਹਲਵੇ ਬੰਦ ਹੋਏ ਇਸ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਕੌਣ ਹੈ। बस ये सारी चीज दा जिम्मेदार वक्त दा हाकम है जिन्हें हर एक लई SOPs जारी कीते पर साडे मौलवियां वास्ते जलसियां लई भी SOPs जारी कर दिंदा। इहदा कोरोना भी चलदा साडा जलसा भी चलदा रहिंदा। सही गल है सही गल है। सानू घरां च बाहर दा 5 स्कोप ऑफ प्रोसीजर पढ़ाउणे पै मैं घर बह के कल्ले जीवण पड़े। वाह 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 बड़ी सोहणी गल कीती है बड़ी बैड लक होई है तुहाडे नाल। मदनी साहब मैनूं इक दसो गल तुसीं लोर तों कराची जांदे पए हो तुहाडे नाल जहाज दी कोई सीट खाली है इमरान खान बैसी या नवाज शरीफ बैसी दसो किंदे नाल बैठना पसंद करोगे। मैं एक सीट तो उठ के और किसी नाल बैठ जो इन्हां दोवां नूं इकट्ठियां बैठा दवां। तुसीं सलूक की तफाक क्रिएट करवाना चाहुंदे हो ओ नैब पै जाएगी तुहानूं फिर की करोगे। मैनूं चुक के लै जाएगी ओहदी जगह ते मैं पै जावांगा। ਬਾਜ਼ੁਕਾਤ ਐਵੇਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੁੱਕਦਾ ਉਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦਾ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਚੁੱਕ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਰੋਸ਼ਨੀ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੋ ਤੇ ਪਾ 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 ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਜ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਪੈ ਜੇ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੁੱਢੇ ਬਾਰੇ ਪੀੜ ਨਿਕਲੀ ਲੋਕੀ ਆਖਣ ਚੁੱਕ ਅਸਲੀ ਗੱਲ ਸ਼ਾਮੀ ਯਾਰਾ ਗੱਲ ਅੰਦਰੋਂ ਗਈ ਏ ਮੁੱਕ। ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਚੁੱਕ ਅੰਦਰੋਂ ਗਈ ਏ ਗੱਲ ਮੁੱਕ। ਹਿਲਟਨ ਹੋਟਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਏ ਹਿਲਟਨ ਹੋਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਿਮਿੰਗ ਪੂਲ ਵੀ ਏ ਬੈਡਰੂਮ ਵੀ ਨੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੋਕ ਵੀ ਨੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਵੀ ਨੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਮੋਡ ਵੀ ਏ ਮੁਸਲਿਮ ਸ਼ਾਵਰ ਵੀ ਲੱਗਾ ਪੇਂਟ ਵੀ ਹੋਇਆ ਸੀਲਿੰਗ ਵੀ ਲੱਗੀ ਏ ਵੁੱਡ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਹੋਇਆ ਲੈਂਪ ਵੀ ਲੱਗੇ ਨੇ ਡਿਲੀਸ਼ੀਅਸ ਅਮੈਰੀਕਨ ਖਾਣੇ ਵੀ ਆਏਗੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਦੇਸੀ ਸੱਜੀ ਵੀ ਆਏਗੀ ਖੱਬੀ ਵੀ ਆਏਗੀ। ਦੱਸੋ ਨਾ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਖਾ ਪੀ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਲੱਗਿਆ। बस मेरा चन अज दी सेवा मैं तेरी इंज याद रखांगा जिवें अपोजिशन नैब नू याद रखेगी। अपने सारे चन्ना नू कवांगा लिबर्टी तो जरा थोड़ा जिहा क्रॉस करिए ते अगे बड़ी सोहनी जगह हुसैन चौक दे नाल अल फतेह ते सामने हिल्टन होटल ते मैं ते दे वाशरूम वेख के
ते मैं ते बैठ दियां चदरां खूबसूरत वेख के मैनू इंज लगा इनी सफाई ते हस्पतालां च नहीं जिनी हिल्टन होटल च इत्थे बीमार भी आउण ते सेहतयाब होके जांदे ने। कोई ऐसा पैगाम साडी ऑडियंस नूं देना चाहो तो तुसी दे सकदे हो। यू आर फील फ्री टू से एनीथिंग एल्स। बस मैं अपने सारे चन्ना ते मखना मलाइयां नूं कहांगा सफर जरूर करिया जे पर मोटरवे नू पहलो पुछया जे प्लाजा देन लग्या के अगे कोई पुलिस भी है के नहीं के खाली प्लाजा ही ले जा रहे जे के असि अगे जाके लुटी जाना है मर जाना है। हर बंदा गड्डी ते बहन लग्या लैंड क्रूजर VA TX TZ फॉर्चूनर BMW 4 Ringo DL कल्टस लियाना FX 33 जनाब जी सारिया कटिया करके प्लाजा देन तो पहलो पुछया जे अगे कोई पुलिस है आके अपनी जिम्मेदारी ते जाना है। चूहों ने मिलकर सोचा ये बिल्ली को देंगे धोखा ये बिल्ली को बांधेंगे घंटी और खाएंगे मिलकर डिंग डोंग। और बिल्ली तो बड़ी सयानी थी चूहों की शामत आनी थी फौरन उन्हें पहचान गई फिर बिल्ली ने खाई डिंग डोंग। माय नेम इज शीला शीला की जवानी है। दो मशहूरियां दा इंतजाज कैसा लगा तानू? मेनू जनाब आला बिल्ली आली सिर्फ लगती है दूसरी ते मैं गल करा शामी मेनू मार ना पवा देवी। बहुत शुक्रिया सी नासिर मतनी साहब नाल तंजो मजार तो भरपूर इंटरव्यू कीता कुमकुम दियां गल्लां कीतियां स्टार प्लस दियां गल्लां कीतियां इंस्टा दियां गल्लां कीतियां हिल्टन दियां गल्लां कीतियां खान पीन दियां गल्लां कीतियां नवी गल्लां कीतियां गल्लां मैं भी कीतियां पर मैं दूजे टैब दा मौलवी आं। आए आए ओ बोलो ते सही नहीं मेरा चन इस मंगियाई ने बोलन जो छड़िया ही नहीं मेरा चन मेरी मन तू इत गल्ला मुका दे नहीं ते सारी गरीब कौम मुक जानी है क्योंकि इस कौम दी जान गरीबा नू मारन वाले छड़नी नहीं असि दोवे छड़ देने। आखिर च एक तुहानू गाना सुनावांगे ते ज्यादा चाहवांगे मैं नहीं बोलदी ओ लोको मैं नहीं बोलदी क्योंकि मैं गूंगी आ मैं नहीं बोलदी ओ लोको मैं नहीं बोलदी क्योंकि मैं गूंगी आ बूटी बाबे तो फैल दी जेड़ी अंदर तक फैल दी। शुक्रिया अपने मेजबान यासर चामी को और देखते रहिए डेली पाकिस्तान। अल्लाह हाफिज। सो गाइस ए सी वीडियो इंटरव्यू नासिर मदनी जी का इंटरव्यू यासर शाम ने लिया सी बड़ा ही बहुत शानदार इंटरव्यू सी। इंटरव्यू लेने वाला बंदा भी बड़ा शानदार सी मजा आया ना इंटरव्यू देख के। नासिर मदनी साहब जी जैसी काफी वीडियोस देखते हैं बहुत ही हासे हासे विच ही वो कई गल्लां ऐसियां सिखा जांदे ने जिहड़े सानूं नहीं पता होंदियां अपनी आवाम नूं अपनी जनता नूं। असीं ते इत्थे वीडियो देखते हैं लेकिन सानूं भी इन्हां दी वीडियो अच्छी लगदियां ने। सो बड़े ही तरीके नाल बड़े ही सेंसिटिव क्वेश्चन कीते सी यासिर शामी ने बड़े ही वधिया ट्यून विच ते बड़े ही वधिया ट्यून विच मदनी साहब ने जवाब दिते ते जवाब भी एक तो एक वधिया ते एक तो एक टका के जवाब सी। हां जी बिल्कुल ते क्वेश्चंस भी एक तो एक पूछे जा रहे सी उहनां दी ट्यून भी बहुत अच्छी सी बहुत सवाल करन दा जिहड़ा उहनां दा वे सी बहुत ही वधिया सी बहुत ही अच्छा सी। मदनी साहब दी वैसे हर एक वीडियो विच ना हर एक वीडियो विच मैसेज हुंदे ने बट गल ओही है कि तुहानू मैसेज लभणे पैणगे। सो बड़ा ही वधिया इंटरव्यू सी बड़ा ही मजा आया। सो गाइस ए सी छोटे जिहा रिएक्शन ऑन मदनी साहब दा इंटरव्यू। वीडियो चंगी लगी होए तो लाइक करना सब्सक्राइब करना मिलते हैं एक अगली नवी वीडियो। टिल देन बाय बाय टेक केयर जबरदस्त।